हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। सॉरी। हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं रश्मि आप सभी का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। सॉरी। और अगेन मैं न्यू वीडियो लेके आ गई हूँ और आज का जो वीडियो है स्नीजिंग वीडियो चैलेंज है। और स्नीजिंग, और मुझे बहुत ज़्यादा सर्दी हो गई है तो मुझे छींक आ रही है और ये रियल छींक जो है, तो प्लीज़ इसे एंजॉय कीजिए क्योंकि मुझे कमेंट में आ रहा था कि प्लीज़ आप स्नीजिंग पे वीडियो बनाइए बहुत दिन से, तो मैं उसी पे वीडियो बना रही हूँ। सॉरी। तो मैं मम्मी के यहाँ गई थी। मम्मी के यहाँ से आने से पहले मैं मांडू गई थी। तो वहाँ पर थोड़ी सी बारिश हो रही थी जिस पे मैं भीग गई थी तो मुझे थोड़ा सा कोल्ड हो गया था। तो अब मैं यहाँ जब अपने ससुराल आई हूँ तो पानी थोड़ा चेंज हुआ तो मुझे सर्दी हो गई। तो मैंने सोचा यार आज रियल स्नीजिंग पे वीडियो बनाऊँ और आप लोग को बहुत मज़ा आता है रियल स्नीजिंग पे। और आप देख सकते हैं मेरी टी शर्ट गॉसिप लिखा है, गॉसिप क्वीन का मेरा चैनल है और उसी के सॉरी, तो गॉसिप लिखा हुआ है, गॉसिप। हाँ, तो उसी पे वो टी शर्ट पहनी है मैंने। तो तारा कैसे लग रही है सिंपल से, तो सॉरी, आई एम सो सॉरी। और मुझे बहुत ज़्यादा छींक आ रही, चीखते चीखते आँखों में आंसू, नाक पर पानी आ जाता है। तो आज तो फैमिली कैसे हो आप लोग? उम्मीद करते हो आप लोग बहुत अच्छे होंगे, खैरियत से होंगे, घर पे होंगे। और क्या क्या कर रहे हो प्लीज़ कमेंट में बताना, और किस टाइप की वीडियो आप देखना चाहते हो तो प्लीज़ उसे भी बताना। प्लीज़ बताइएगा। और व्लॉगिंग देखना चाहते हो आप मेरी तो उसके लिए भी मुझे कमेंट कीजिए कि मैं व्लॉगिंग करूं, क्योंकि व्लॉगिंग जब भी मैं करती हूँ तो उसमें कोई भी व्यूज़ नहीं आता है तो मुझे बहुत दुख होता है कि यार मेरे 3000 3,500 फैमिली है, सब्सक्राइबर है और व्यूज़ 100 भी कंप्लीट नहीं हो पाती तो बहुत तकलीफ़ होती है यार। क्या है मतलब, या तो आप लोग मुझसे प्यार नहीं करते या आप लोग मुझे देखना पसंद नहीं करते, तो बता दीजिए, मैं उसके बाद मैं वीडियो नहीं बनाऊँगी। कि क्या मतलब है यार, जब वीडियो डालो और उसमें व्यूज़ ना आए, आप लोग कोई रिस्पॉन्स ना करो तो मुझे तकलीफ़ होती है। तो प्लीज़ प्लीज़ रिस्पॉन्स कीजिए। सॉरी। तो रिस्पॉन्स कीजिएगा और बताइएगा कि आप किस टाइप के वीडियो देखना चाहते हो, क्योंकि कुछ चैलेंजिंग वीडियो मैंने छोड़ दिए बनाना क्योंकि उसमें थोड़ा सा इशू आ जाता है चैनल पे, क्योंकि वो हार्मफुल होते हैं, तो इसलिए मैं उसे नहीं बना रही हूँ। तो क्योंकि आप लोग खुद समझदार हो यार। माय गॉड। और मेरी पता है नाक छींक छींक के आप नाक देख सकते हो रेड हो जाती है। तो मुझे ना मतलब मैं मम्मी के यहाँ गई थी संडे के दिन गई, नहीं सैटरडे के दिन गई थी। और उसके बाद मैं संडे के दिन मांडू गई थी, वहाँ से मैं मंगलवार को आई हूँ। और उसके बाद से जो मैं भीगी हूँ, मेरा सर भीग गया, मुझे सर्दी हो गई और मेरा सर बहुत दर्द हो रहा है, घूम रहा है, ठीक होने का नाम नहीं ले रहा है। और आप लोग मुझे प्यार ही नहीं करते यार। मतलब छींक आ रही, नाक बंद है। मेरी मम्मी की भी तबीयत ठीक नहीं है क्योंकि मेरी मम्मी अचानक पता नहीं क्या हो गया, अच्छी खासी थी, मैं गई थी बहुत अच्छी में। उसके बाद वो पूजा करने के लिए
सॉरी, पूजा करने के लिए मंदिर, हम लोग के घर में एक छोटा सा मंदिर है बाहर शिव जी का, तो वहाँ गई। सावन सोमवार का डेली दिया बत्ती करते, तो शाम को वो गई पूजा करने। सॉरी, शाम को गई तो जब वो झुकी तो उनकी कमर की जो हड्डी थी वो घसक गई अपने आप ही, पता नहीं कैसे हो गया, पता ही नहीं चला। तो घसक गई बाबा, अब तकलीफ़ हो रही है तो क्या करें। उसके बाद ना उनसे उठते बने ना उनसे उठते बने और ना ही बैठते बने, लेटते। और फिर उसके ज़रिए से उनके पेट में बहुत ज़्यादा दर्द हो गया था बहुत। उनको देख के ना बड़ी तकलीफ़ होती है। माँ बाप है अपने भाई, तो बस सॉरी, आपसे बस यही गुजारिश है कि प्लीज़ मेरे मम्मी पापा के लिए प्रेयर कीजिए और मेरी मम्मी के लिए प्रेयर कीजिए खासली, क्योंकि उनको बहुत पेन है। उनके पैर में गांठिया है जो दर्द बहुत, मतलब उनके घुटने से नीचे का जो पैर है वो बहुत तकलीफ़ देता है, हमेशा दर्द ही रहता है। उसे चलने में बड़ी दिक्कतें होती हैं, बहुत परेशानियाँ हो गई हैं। तो क्योंकि जब तक अपना हाथ पैर बना है तो हम खुद के लिए रोटी बना सकते हैं, खा सकते हैं, कर सकते हैं। बट अगर आपका हाथ पैर ठीक नहीं है तो आपको कोई नहीं पूछता, चाहे वो कितनी अच्छी भी बहू हो, कोई भी हो, कोई नहीं पूछता। इसीलिए कहते हैं कि भगवान शरीर से अपंग ना करें। तो बस प्लीज़ मेरी फैमिली, मेरी मम्मी के लिए प्रेयर कीजिए और आप लोग के आशीर्वाद से, आप लोग की ब्लेसिंग से मेरी मम्मी जल्दी ठीक हो जाए और मेरे भी कंटिन्यू वीडियो आए, क्योंकि जब मूड ठीक नहीं रहता तो कुछ करने की इच्छा नहीं होती। सॉरी, कुछ करने की इच्छा नहीं होती, क्योंकि जब अपने माँ बाप सब लोग ठीक रहते हैं तो बहुत अच्छा लगता है, वीडियो बनाने में भी खुशी मिलती है। सॉरी, अच्छा लगता है, खुशी मिलती है, सब कुछ बढ़िया अच्छा लगता है। बट जब कोई दुखी हो, घर का ठीक ना हो, तकलीफ़ हो तो अच्छा नहीं लगता। तकलीफ़ होती है कि यार ठीक हो, सब ठीक रहे, सब बढ़िया रहे तो बहुत अच्छा लगता है। अगर कोई ठीक नहीं रहता तो बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। तो प्लीज़ आप लोग मेरी मम्मी के लिए प्रेयर कीजिए कि वो जल्दी से ठीक हो जाए और जल्दी से वो अपने पैरों पे अच्छे से चलने लग जाए। लकड़ी का सहारा है वो फेंक दिया जाए, बस इतनी ही उम्मीद आप लोग से करती हूँ। मैं आपसे कुछ मांग नहीं रही हूँ, मैं बस आपसे एक चीज़ मांग रही हूँ, सिर्फ दुआ में बहुत ताकत होती है, प्रार्थना प्रेयर में बहुत ताकत होती है। और मुझे इतना पता है कि हम सब मिलकर उनके लिए करेंगे तो वो ज़रूर ठीक हो जाएंगे। और मुझे कोल्ड है, मुझे पता है कि कुछ व्यूवर्स मेरे इतने अच्छे हैं जो मेरे लिए बहुत सपोर्ट करते हैं, मेरे लिए बहुत मेरा ध्यान रखते हैं। सॉरी, आएगी तो कंटिन्यू आएगी। और ये रुमाल है, मैं रुमाल ढूंढ रही थी वाइट, बट मुझे मिला ही नहीं, क्योंकि मिला ही नहीं, मुझे कुछ मिलता नहीं था। मेरे बेटे की बनियान है, वैसे से पोंछ रही थी क्योंकि धुलने में डालनी है, वैसे से। सॉरी, मैं बैठी हुई हूँ ना, तो मुझे मतलब मैं चलती फिरती रहूँगी तो मुझे इतना नहीं लगेगा, पर बैठे बैठे ना सॉरी आप लोग भी बोलेंगे यार ये पागल बिल्कुल चीख के हाल बेहाल। तो मैं मम्मी के यहाँ से आ गई हूँ और अब अपने ससुराल में हूँ और अपने रूम के अंदर हूँ, और मेरा रूम थोड़ा मैसी हो रहा है और मुझे उसे क्लीन करना है। कल दीदी आएंगी तो उनसे क्लीन करवाऊँगी, खुद भी रहूँगी। और
हमारी रचना दीदी हैं जो हमारे यहाँ काम करने आती हैं, उनका स्वभाव नेचर बहुत अच्छा है, बहुत ही अच्छी हैं, बहुत बढ़िया है वो। और उनका काम एक नंबर है, वो काम इतने सफाई से करते हैं, बहुत अच्छे से करते हैं, उतना तो मैं भी नहीं कर पाती। तो दीदी बहुत अच्छी हैं। तो दीदी मिस यू, क्योंकि मैं आपसे मिल नहीं पाई और मैं मम्मी के यहाँ गई थी तो आपकी बहुत याद आई। तो मिस यू एंड लव यू। आप बहुत अच्छे, सब इंसान बहुत अच्छे होते हैं बट वो बहुत अच्छी हैं। और यार उफ ये सर्दी, उफ ये सर्दी सर्दी सर्दी। तो मुझे बहुत ज़्यादा नाक में सर्दी सर्दी हो गई, आप देख सकते हो। और मैं अपनी मम्मी का घर दिखा ही नहीं पाई क्योंकि मेरे पास इतना टाइम ही नहीं मिला कि मैं दिखा पाऊँ, क्योंकि मम्मी की तबीयत ठीक नहीं थी, सारा कुछ मुझे ही करना था। मेरा बेबी छोटा है, आप जानते हो, तो उसको भी मुझे ही देखना था। तो मैं कुछ कर ही नहीं पाई कि मैं वहाँ पर वीडियो बना पाऊँ ढंग से। तो वहाँ पर वीडियो भी नहीं गई मेरी, बस था कि जल्दी से मेरी मम्मी ठीक हो जाए, बस, और कुछ नहीं। ओह माय गॉड। तो चलिए अब बातें करेंगे तो बहुत लंबी बातें हो जाएगी और वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। तो आप लोग बोलेंगे यार मुझे परेशान करने आ जाती है, और ये बहुत परेशान करती है। मेरी नाक में ऐसा लग रहा है खुजली हो रही है बहुत ज़्यादा। तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा वीडियो कैसा लगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए फैमिली फ्रेंड्स में। तो अब इजाज़त देती हूँ, बाय बाय, टेक केयर, और अपना ध्यान रखिएगा। मौसम बहुत ज़्यादा ख़राब है, बहुत ही ज़्यादा ख़राब है। तो प्लीज़ अपना ध्यान रखिएगा, क्योंकि सावन भोले बाबा आ चुके हैं और साथ में अपने साथ बरसात लेके आए हैं। सावन का मौसम है और बहुत ज़्यादा पानी के, हम लोग के इधर तो भोपाल में पानी गिर रहा है, ठंड बनी हुई है। ठंड बहुत ज़्यादा बनी हुई है, तो ठंड तो है, तो प्लीज़ बच बचाए के चलिए। और अभी भी मास्क और सैनिटाइज़र से दूर मत रहिए, साथ में रहिए, साथ रखिए और यूज़ कीजिए उसका, है ना। तो आप सुरक्षित रहेंगे तो सब सुरक्षित रहेंगे। तो शुरुआत आपसे कीजिए, अपने से कीजिए, ठीक है। बाय बाय, टेक केयर एंड लव यू। बाय।